दोस्तों, मैं फिर आ गया हूँ। पहले अभी तक मैंने सारी टिप्स ट्रिक्स ये सब भी डाली थी अकाउंट गिव अवे। मैंने अब पहली अपनी अनबॉक्सिंग डाली है, जो कि है सबसे सस्ती स्मार्ट वॉच। जितनी अच्छी, सबसे सस्ती और अच्छी स्मार्ट वॉच कह सकते हैं। सबसे अच्छी नहीं कहेंगे, मगर इतने में तो 799 में तो ये मिल जाए तो काफ़ी है। तो अभी इसको खोल लेते हैं, पहले देख लेते हैं। सबसे फ्रंट में आपको ऐसा मिल जाता है कि वॉच का वो एनालॉग दिखा देता है। दूसरे में साइड में स्मार्ट वॉच लिखा हुआ है, उसके बाद कुछ नहीं। फिर स्मार्ट वॉच पैटर्न बना रखे हैं, ठीक ही है। डब्बे की क्वालिटी भी इतना अच्छी नहीं है, मगर 799 में तो इतना काफ़ी है। और टेपिंग भी इतनी सही नहीं है, तो अब इसे ओपन कर लेते हैं। ये एक साइड की टेप ओपन हो चुकी है, दूसरी भी हो गई। अब वॉच होगी या नहीं पता नहीं। और ये स्टार्टिंग में इसका मैनुअल दे दिया है, इंग्लिश में है मैनुअल। इस पे लिखा है, आप इसे स्टॉप करके पढ़ सकते हैं अगर आपको पढ़ना है तो। चलिए आगे बनाते हैं वीडियो। और ये रही वॉच की फर्स्ट लुक। वॉच का स्ट्रैप तो काफ़ी अच्छा है इतने प्राइस में। कवर भी ठीक ही है। इसमें आप सिम कार्ड डाल सकते हैं, 16 GB तक का मेमोरी कार्ड। ओपन करते हैं, ऑन करते हैं, ऑफ पड़ी है। जब तक ये ऑन हो रही है, इसको साइड में रखते हैं। लो बैटरी शट डाउन, तो ये इसमें बैटरी नहीं है। ये इसका डाटा केबल चार्ज हो सकता है। अडेप्टर नहीं है और बाकी कुछ नहीं है बॉक्स में। ये बेकार सा क्या कार्डबोर्ड है, उससे ही बना हुआ है और कुछ नहीं है इसमें। ठीक ही है, आखिर वॉच अब 799 में और क्या मिल सकता है। कोई एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकता इससे ज़्यादा। तो बस इतने, आप अभी के लिए इतना ही। हमारी सारी वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए ऐसे ही टिप्स ट्रिक्स अनबॉक्सिंग सब की वीडियो लाता रहूँगा। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।